Look at the people in our class who are Mercury Pisces, Mercury Virgo. Like Vijay Gaur will have a very good Mercury. I can tell you by the face, Vijay Gaur, good Mercury. And let me see the faces of you. Okay, Pushparani, bad Mercury. Ankit, bad Mercury. Sukh Creations, bad Mercury. Gaurav Bhatia, afflicted Mercury. Sahar, good Mercury. Why I'm telling you, I'm looking at your face, I'm telling you good or bad Mercury. Why this Mercury, why I'm looking at your face, I'm telling you the Mercury is afflicted or Mercury has this particular issue. Reason being is because all your subconscious brain actually constructs your face. Your thoughts will, if your thoughts are really controlled, like Mercury Cancer, you know, shabby hair. Mercury is not the karka for hair, but it is actually to comb your hair. You need to be a very organized person. Mercury Pisces will not care about the hairstyle. Mercury Virgo will take, you know, I have friends who will teach me, like, you keep calm hair and then you go 45 degrees and then this is your hairline. This is what the Mercury Virgo will teach you. Very conscious. Mercury Pisces goes like this. Done. It's fine. So paying attention to details is Mercury. Your metabolism, which keeps you young. Now, it's not the metabolism. It's your desire to learn. Keeps you young. Because until and unless you have desire to learn, you will grow old. People who continuously learn something new every day. Mercury gets better because Mercury is curiosity. How curious you are for small things. Even for the smallest of your desires, if you're curious, like a kid, like, let me learn this. Let me do this. Mercury is getting better every day. But the best part is Mercury gives you name. Very prominent names. So people who have good Mercury, you'll find their names are not good or bad Mercury. People who have comfortable Mercury. Like Nair Girish, retro Mercury. See, his name is also written upside down. Or with the retro planet. But it's still written upside down, right? It's not written Girish Nair. It can be Girish Nair. It could have been Girish Nair. This is how you pick up the smallest of the detail. Padmaja. He has a Mercury somewhere with the sun. Right? Why I'm telling you, Preeti, see, name of Preeti, Mercury is cutting short. So Mercury is somewhere combusted or it is within the, it is a lot of planets. So Mercury is not giving her the results completely. So when you have to predict with the name, you require a very good Mercury. You have to observe very closely. So whenever I see name with the names of Swati, we did a course on this, right? On the names only. VB, Mercury Ketu. Name is not complete. Mercury in Scorpio, Mercury Ketu. So people who have Mercury badly afflicted, you will find their names. Either botched up or non-pronounceable. Or you will find their names in a very difficult position. Even the name is in difficult position. Mercury is completely your name. You want to improve your Mercury, write down your name properly.
Anytime someone will tell you, like Neha is a Mercury Rahu. Neha Goel, Mercury Rahu. Why? Yeah, but you can always puja, see Mercury Rahu. Puja, Mercury Rahu. Why? Because, see how many double A's, double U's she's using. Ma'am, please correct your names. Neha Goel, I know, I've done this. I played this game so long now, I'm bored of it. Deepak Arora is a very normal Mercury, but with Sun. It's very, with very powerful Sun, Deepak Arora. He cannot have a debilitated Sun in his chart. Due to the ego, his life will have problems. Ego and position problems, Deepak Arora will face throughout the life. So when we are using the names, if you want to have a very good Mercury, please, whenever people pronounce your name, correct them. Use correct names. For example, when I see Senitan Janalait, okay, I can't read it, but you know the afflicted Mercury is there. Thyroid problems will come in eventually. So please correct them. You will have problems with your siblings. Mercury, siblings, speech, thyroid, voice will have issues. People will misunderstand you. So people who change their names, like there are so many people who charge money to get their names changed. And what I found is, I mean, there was a kid, I saw his name had a Mercury Rahu combination, suffering from cancer. And this is a name somebody had given them after the consultation, that use double A's, triple A's. Of course, you're activating the Rahu. Puja, you will have a bad married life. Change it. Come on. You can't have Puja, so many U's and A's. So much of Sun you're using. People who have very simple names, their life will also get simple over a period of time. Earlier, people used to write the names of God, like they will write the name of Ram. They will write the 1,000 names of Lord Vishnu. Very simple remedy. You want to increase your Mercury, write down the name of any God you love. Any name. People tell me, you know, a lot of people advise me, why should you change your name? Your name does not have this number in it. Your name does not have this in it. What they don't realize is Mercury problems get solved when you take the name of God every day. Your name is the biggest energy you carry, because that's a mantra you have. So anytime you face problems with the Mercury, write down the name, take an empty paper every day, one page, 108 names. Very simple remedy. It will not cost you anything, but it will give you results. Increase your memory. Because what teacher used to say, write it down 10 times. I will not do mistakes again. 10 pages, write down. Why they were telling it? Because that will go into your subconscious brain. So all the good name and the bad name. Whenever people will take your name, you know, Lord Voldemort, nobody should say his name. Reason being is the name carries the energy. If you want, your name should be taken every time in respect. Do this remedy. Any Robinji, anyone which you love, write down the name of Ram 108 times. When you do Jap, what you're doing is you're taking the name. You're building that energy inside your subconscious brain. What the Bija Mantra does, it increases the energy in the subconscious brain. Because you already have that energy inside you, you're just provoking that energy. That's why I tell you, day one, please do the Jap of Gayatri. It's very useful for your spiritual progress. If you do the Jap of Gayatri, eventually your Surya gets increased. You can do it for anyone.
especially with kids who suffer from autism. So Mercury will give you name and bad names both. Mercury in Lagna. One of the classical shlokas says, you would be blamed without reason. Mercury in Lagna will give you good metabolism. At the age of 36, you will look like 27. You know, the Mercury will keep you young. It will keep your metabolism high. But people will gossip about you. These are the people who will keep everyone connected in the family. Like there's always that one cousin in the family, right? Who will call everyone on their birthdays, who will say, let's meet up there. Irrespective of all the differences. That's your Mercury in Lagna. Very nice smile, high metabolism. And he or she has all the news of the family. Command center. That's your Mercury in Lagna. People will spread wrong rumors about you when you have Mercury in Lagna. This is a karma you have to face here. See, Mercury gives you obstructions. Mercury is a karka for obstructions. Mercury is a karka, a natural karka, a natural lord for the sixth house. Mercury will give you disputes. So health related issues will come in life. False cases. Prerna, you have Mercury in Lagna? Okay. Mercury in Lagna will take care of every sibling. Their sibling's life is not very good. Mercury in Lagna. Even they are the bigger one, but still, or bigger one or shorter one, they will still have to behave like they are the bigger ones. They will still take care of it, still pass on the news to everyone. This Mercury in Lagna is not a good combination. What I tell people is, do not talk about others. Always keep all your business. Like, more you take care of people, more you will get hurt in life. Your married life will get worse over a period of time if you keep poking your nose in everyone's life. Your sibling's married life is already worse. Please make sure that your married life at least gets better by keeping your nose out of it. Like Deepak has a KP, like Deepak KP does not have a purely Mercury in Lagna. Reason being is because of his face. Because Mercury in Lagna has a typical facial feature. Like Achal has it. Prerna has it. Deepak has it either in the Saturn sign or it is afflicted with the help of Saturn. Right, Deepak ji? It cannot go completely with the, because the facial feature will be this thing. Will be bit, widen. Smile will be good. Hairstyle will be good. The person will look bit younger in the age. So when you saw Deepak ji, you know that Mercury is completely not alone in the Lagna. There's somebody else who is sitting with the aging in making the Mercury weak. Because look at the forehead of Deepak ji, you know the sun somewhere is nearby. Completely nicely dressed, which Mercury in Lagna will not do it. So whenever you see Mercury in Lagna, tell them to keep quiet. Do not poke your nose in somebody else's married life. Mind your own business, absolutely. Because these people have a lot of interest, a lot of hobbies, and these hobbies should be, this energy should be properly utilized. I mean, this is a blessing as well, right? This is a Bhadra Yoga. This is a form of Bhadra Yoga. Even if your Mercury is not exalted, it's still in the Lagna. So you have a lot of potential to learn a lot of new things. So at least utilize in a proper manner. See, Mercury is one thing which will keep you engaged. Wherever your Mercury is. You have to pick up your interest very wisely. Otherwise, you will waste a lot of time. You will have a lot of knowledge of small things about everything. You will never become the master of something.
become the master of one particular thing, please focus on one thing. So that is why every single morning when you wake up, please say your goals very loudly. Just say it to yourself. Stand in front of mirror and tell it, this is my goal. This is what I'm going to do. Because Mercury and Lagna, they will have problems. They will do one thing and their brain is going like, I should do this as well. Because this will increase my chances. Like Prerna, Rajni, Achal, all these people, they will say, okay, I'm learning Jyotish. Let me learn palmistry or tarot as well. The reason being is it will increase my job. I mean, learn Jyotish or learn tarot. One, give 100% in it. Problem with Mercury is does not give 100% because of the trust issues. Yeah, short attention time span. Like, ask a question. Yes, Aditi. Yeah, sir. So how to find demigods with respect to all the signs? Aditi, you're very good in dancing, right? So singing. I'm not dancing at all. Okay. I'll just look at your Mercury. Mercury is good. Okay. Fourth house. No, I just looked at your face. Okay. Right. But what if the exchange but your Mercury, your Mercury is a male sign. It's with very manly planet. Yes, it is. Oh my gosh. Because of your haircut, and, right? Yes. Observe the haircuts. I know. And then I have a Parivartamsha with the sixth lord, Mars. So that's why. You have a dog in your house or a pet which you want to have in your house. The moment you get the pets and dogs in your house, no? That's the moment life will start going to worse. Never get pets in your house. Okay. All right. Thank you, Dipanshu, sir. Thank you so much. इसका मतलब ये है कि मर्करी जहां पर भी है वो हमेशा पहले सबकॉन्शियस ब्रेन के अंदर थॉट डालता है उसी के बेसिस पे बाद में चंद्रमा के अंदर मेन कॉन्शियस ब्रेन के अंदर थॉट आते हैं। आपकी सारी जिंदगी 96% ऑफ आपकी जिंदगी किस पे चलती है? सबकॉन्शियस ब्रेन पे। मर्करी कंट्रोल करता है, 4% मूड कंट्रोल कर पाएगा। कच्चे खाने से ही पक्का खाना बनता है, कच्चा खाना मर्करी रेमेडीज में काम आएगा, कच्चा खाना मर्करी बनता है, इसलिए राहु के उपाय में कच्चा खाना दिया जाता है। कच्चा खाना मर्करी, कच्चे थॉट्स मर्करी, पक्का हुआ थॉट कि मेरे को करना है, मेरे को खाना है, मून। तो जो लोगों का सबकॉन्शियस ब्रेन कंट्रोल में नहीं होता, जो हमेशा नेगेटिव थिंकिंग में चले जाते हैं, उनका मर्करी जो है अफ्लिक्शन में चला जाता है। आपका सबकॉन्शियस ब्रेन जितना ताकतवर रहेगा, आपका मून को वही थॉट्स प्रोसेस हो जाएंगे। तो मून से पहले थॉट्स का कारक मर्करी। और इसलिए मैं आपको क्या बोलता हूं कि रोज सुबह उठिए, जाप करिए, सूर्य को जल दीजिए। सबकॉन्शियसली मैं आपसे कौन से काम करवा रहा हूँ? पूजा करने आप बैठोगे, शिवलिंग, भगवान शिवलिंग, अगर आपके घर में शिवलिंग है या जिस आप मंदिर जाते हैं, आप पूजा करते क्या कर रहे होते हो? सबकॉन्शियसली आप चुप होते हो उस टाइम पे, बेलपत्र चढ़ाओगे, शहद चढ़ाओगे, दूध चढ़ाओगे। वो सबकॉन्शियसली ना वो जो फ्री टाइम है ना, वो करना जरूरी है। अगर नहीं करोगे, अपने लिए टाइम नहीं निकालोगे, मंदिर जाते टाइम नहीं निकालोगे, रिचुअल्स के लिए टाइम नहीं निकालोगे, तो क्या होगा? सबकॉन्शियस ब्रेन में अच्छा थॉट आएगा ही नहीं, क्योंकि सबकॉन्शियस ब्रेन को आप रिलैक्स करने ही नहीं देते। ना आप राग सुनने का कोशिश कर रहे हो, ना मंदिर जाते वक्त भजन सुन रहे हो, ना कुछ गुनगुना रहे हो। आपका सबकॉन्शियस ब्रेन कहां से निकलेगा? कहां से विचार पैदा करोगे और कैसे विचार पैदा करोगे? तो जब इंसान को यह समझ में नहीं आता ना कि मेरे को विचार कहां से पैदा करने हैं, तो वो बनाया हुआ रहता है, वो पागल सा रहता है, वो दुनिया के अंदर खप जाता है। आपको कोई थॉट दे रहा है टीवी देखते वक्त हिंसा का आप ले रहे हो, आपको थॉट दे रहा है कोई खाना खाने का जोमैटो के ऊपर आप ले रहे हो, तो आपको जो भी कोई थॉट दे रहा हो, अभी इसका ना सबसे बड़ा रेमेडी है ये, आपको कोई जो भी थॉट दे रहा हो, आपको ये चेक करना है कि मेरे को ये चाहिए या नहीं चाहिए। यहां तक कि फोन के नोटिफिकेशन भी, जो आप मेरे को ज्यादा नोटिफिकेशन भेजता है मैं उसको ब्लॉक कर देता हूं। क्यों? क्योंकि मेरे को तुम्हारा थॉट नहीं चाहिए, मेरे को अपना दिमाग थोड़ा सा खाली रखना है। और खाली दिमाग में क्या होता है? विचार आते हैं। जब शांति में होते हैं, विचार आते हैं। तो बुध को अच्छा करने का उपाय है खाली रहना, रिचुअल्स पे काम करना, दिमाग के अंदर थॉट प्रोसेस ऑर्गेनाइज करना, और सबकॉन्शियसली सोचना कि मुझसे ज्यादा महान कोई नहीं है, महान नहीं तो एटलीस्ट मुझसे ज्यादा खुश कोई नहीं है। तो मर्करी से जुपिटर बनने की प्रक्रिया ना जलना पड़ता है, रिफाइन होना पड़ता है।
मर्करी से पारे में से अशुद्ध पार निकालना पड़ता है, हाँ थर्मोमीटर में होता है, लेकिन उसमें भी मिलता है क्या बोलते हैं वैद्य क्या बोलते हैं जो पंसारी की दुकान होती है ना जो दवाइयां बेचते हैं देसी दवाइयां, उनकी दुकान में मिलता है आपको पारा। अब शायद ना मिलता हो, पहले मिलता था बकाया। रुद्राक्ष की वसा मिलती है, तो पारे और रुद्राक्ष की वसा मिला के क्या बनता है कौन बताएगा किस चीज करें मेरी? चलो सोच के बताना मेरे को किसी चीज का रेमेडी होते हैं। मरकरी ना आपका नाम है, आपका नाम जितने अच्छी तरीके से आप लिख पाते हैं, आपका नाम जितने अच्छी तरीके से लोग लेते हैं, ये सारा का सारी दुनिया ना सिर्फ नाम पे चलती है। आपको हर चीज का एक नाम चाहिए, आप किसी चीज को देखते हैं आपके दिमाग में एक नाम आता है। आपका अगर नाम अच्छा है या बदनामी आपकी अच्छी हो रही है, दोनों जगह मरकरी चाहिए। लगन का मरकरी बदनामी दिलवाता है, ये क्लासिकल टेक्स्ट है। लगन का मरकरी भाई बहनों के किसका नाम पे लगन का मरकरी, उसके भाई बहन की ना जिंदगी देखिए, उसके भाई बहन की मैरिड लाइफ खराब है, बहुत स्ट्रगल है बहन बहन की मतलब सिबलिंग्स की लाइफ के अंदर। मरकरी लगन में होगा सिबलिंग्स लाइफ में स्ट्रगल आएगा। आपको अपने लाइफ के अंदर हाँ सोनिया अतुल ठीक है ना, दीपा ठीक है, मैरिड लाइफ का स्ट्रगल है, जसनीत ब्रदर है सर, जिसका भी जिस तुम्हारे सिबलिंग के मिल गया तो समझे ना कि तुम अपनी मैरिड लाइफ का बहुत ध्यान रख लो। बहुत सिंपल था, बिल्कुल स्नैपशॉट परीक्षण है। मरकरी में लगन में देखो और बोलो कि देखो तुम्हारे ना सिबलिंग की मैरिड लाइफ खराब, वो जितना अफ्लिक्शन में जाता जाएगा यहां से उतना खराब, वो उसका नेचुरल अफ्लिक्शन है मरकरी लगन में। बोलना आपके ना सिबलिंग्स के बीच में सेपरेशन हो जाएगा। रेमेडी किसका करवाना है सिबलिंग्स के लिए? मरकरी का करवाना है और किसी का नहीं करवाना। एग्जॉल्टेड होगा तब भी दक्ष जायसवाल का देखो, मेरे को नहीं पता नाम क्या है क्योंकि वो मेरे ख्याल से किसी बेहद बेटी कैसे होंगी, तो सैटर्न मरकरी का कहीं ना कहीं कनेक्शन मिल जाएगा इनका चार्ट में। या तो सैटर्न के घर में मरकरी होगा या सैटर्न आस देखता होगा, कोई ना कोई सैटर्न मरकरी का कनेक्शन मिल जाएगा। मनवीर के देखो मरकरी रिफ्लेक्टर मिलेगा, धीर के मरकरी अच्छा नहीं मिलेगा, बंकेश का मरकरी अच्छा मिलेगा तुमको, मिहिर का मरकरी अच्छा मिलेगा, नूतन का मरकरी देखो सोए हुए अस्त ग्रह मिलेगा मरकरी, ठीक है ना। तुमको ना शक्ल देखनी है। अच्छा मैं ना रैंडमली पिकअप कर रहा हूं, तुम मेरे को अपनी शक्ल दिखाओ, मैं बता दूंगा मरकरी कहां है। मरकरी पाइसिस में मिलेगा या मरकरी जुपिटर के साइन में मिलेगा, जो जुपिटर देखता होगा तुम्हारे साथ में, ठीक है ना युष्मिता, तुम्हारा ही बता रहा हूं। ये कैसे बता रहा हूं मैं तुमको, ये बता रहा हूं कि गायत्री का जाप क्या करता है। तुमने अगर जादू नहीं देखना ना, मतलब तुमको लगता होगा चार्ट से, चार्ट देख के ज्योतिष आता होगा, चार्ट देख के प्रेडिक्शन होती होगी, मैं तुमको ये दिखा रहा हूँ कि चार्ट बहुत देर में आके आता है। जैसे बालाजी का मरकरी जो है ना सूर्य के साथ है, बहुत प्रोमिनेंट सूर्य के साथ, अच्छा सूर्य, आप देख लीजिए बालाजी का, पूछ लीजिए बालाजी से, बालाजी कहाँ पे मरकरी, सूर्य के घर में है या सूर्य के साथ बैठा हुआ है, प्रोमिनेंट सूर्य मिलेगा इनके चार्ट में। हाँ प्रवेश, जैसे प्रवेश नाम है, हाँ सूर्य के घर में, ठीक है। तो इनका कोई नाम ले तो सूर्य अच्छा हो जाए, बालाजी का नाम है तो वैसे भी अच्छा नाम है बालाजी। मैं तुमको कब से कह रहा हूं, कब से मतलब दो ढाई साल हुआ, गायत्री का जाप तुमको वो महसूस करवा सकता है जो तुमने जिंदगी में नहीं सोचा होगा। तो नाम जो होता है ना, नाम मरकरी से बनता है और बिगड़ता है। अब अपना नाम आप अपना नाम बनाना चाहते हो, अच्छे अच्छे नाम लीजिए। और सबसे अच्छा एक रेमेडी बहुत पुराने पंडित जी टाइप के लोग देते थे कि वो ना राम भगवान का नाम लिखवाते थे, बोलते थे राम का नाम लिखा करो,
तो कॉपियां भरवाते थे राम के नाम से, विष्णु भगवान के 1008 नाम से, कोई सा भी एक नाम लो जो आपको, जिससे आपको अच्छा लगता हो, और वो लिखना चालू करो। तुम्हारी लाइफ में जहां पर भी प्रॉब्लम आ रहा है, तुम्हारे चार्ट में जहां मरकरी है, तुमको नाम नहीं मिलता ना अपने काम का, जहां पे चार्ट में मरकरी है वहां पे उस वाले देवता का नाम लिखना चालू करो। मरकरी एरीज में हनुमान जी का नाम लिखो, राम का नाम लिखो तब भी चलेगा, भगवान विष्णु का नाम लो तब चलेगा, लेकिन डेली नियम से लिखिए। आपको ऑटिज्म अच्छा होता है, दिमाग का पैटर्न अच्छा होता है, जाप करने से क्या हो रहा है, आपका सबकॉन्शियस ब्रेन एनर्जाइज कर रहे हो ना, आप अपने मरकरी को फूड दे रहे हो। आदित्य मेरे को अपनी कॉपी दिखा रहे हैं, बहुत अच्छा आदित्य, बहुत अच्छा, क्योंकि यही जो रेमेडीज हैं, वन सूर्य के नाम लिखिए, तमन्ना बहुत सिंपल है ना, ये तो मैं कह रहा हूं जो नाम आपको अच्छा लगता हो, और कुछ राम का नाम सबसे सिंपल है, विष्णु सहस्त्रनाम में एक लाइन आती है जो मेरे को बहुत अच्छी लगती है, जो जो सिर्फ भगवान विष्णु के कुछ पर्टिकुलर नाम है, मेरे को सिर्फ वो लाइन लिखना अच्छा लगता है। तो आपको जो नाम, आपको जो नाम सजेस्ट होता होगा ना, आपको जो नाम ट्रिगर करता होगा, वो नाम से लिखिए। मरकरी लगन के अंदर बदनामी दिलवाएगा, क्यों दिलवाएगा, क्योंकि ये बंदा बहुत कुछ ट्राई करता है, जो बहुत कुछ सीखना चाहते हैं, और जो लोग इंसान ज्यादा से ज्यादा सीखना चाहते हैं उसके वजह से उनको बदनामी आती है, लांछन आते हैं। मरकरी लगन के अंदर इस इंसान को ना हमेशा कोई ना कोई जो बीमारी है वो इस तरीके की होगी कि इसको ना डिटेक्ट नहीं होती बीमारी। आप देखना इसकी बीमारी का नाम पता चलने में बहुत टाइम लग जाता है, तो इसको ना डॉक्टर्स भी ऐसे मिलते हैं बहुत दूर कहीं जाके, बहुत देर बाद जाके, डिले होता है हमेशा। जैसे दीपा है ना, दीपा का देख लो मरकरी कहीं ना कहीं अच्छा है, लगन में बैठा हुआ मिलेगा, पर क्या है, इसको ना डॉक्टर नहीं मिलेंगे, इसको इसको एडवाइजर्स नहीं मिलेंगे लाइफ में, एस्ट्रोलॉजर्स अच्छे नहीं मिलेंगे, लॉयर्स अच्छे नहीं मिलेंगे, धक्के खा खा के ना इसको खुद लॉयर बनना पड़ेगा, एस्ट्रोलॉजर बनना पड़ेगा, या फिर उनमें से कोई एक बनना पड़ेगा, तो बोलेगी मेरे को खुद करना पड़ेगा। ठीक है दीपा जी, देखो नाम देखो किस तरीके से लिखा है, दीपा स्मॉल लिखा है, राठी कैपिटल लिखा है, सी द पैटर्न ऑफ लाइफ। दीपा आप में से इनमें से कौन सा वो बने हो, आपको डॉक्टर्स और उसकी जरूरत पड़ी है क्या बहुत ज्यादा, आप अनम्यूट कर सकते हो। सर मैं खुद एडवोकेट, ठीक है ना, धन्य, और एस्ट्रोलॉजर नहीं मिला इसलिए अभी कोर्स ही ज्वाइन किया। मरकरी लगन में अगर हो तो सब उनको मदद करना सबसे बड़ा चैलेंज है एस्ट्रोलॉजर के लिए, डॉक्टर्स के लिए, नहीं डिटेक्ट होती बीमारियां, प्रॉब्लम्स डिटेक्ट नहीं होते। जुपिटर लगन में होगा 2 मिनट में हो जाए, डॉक्टर मिल जाता, मतलब वो शाही दवा खाना होता है ना, टेंट लगा के बैठे उसको दिखा ले उससे ठीक हो जाएगा। ये ब्लेसिंग है जुपिटर का लगन में और केंद्र में, मरकरी को नहीं मिलता, मरकरी को मेहनत करना पड़ता है, ढूंढना पड़ता है, बाप ढूंढना पड़ता है ना, मरकरी का बाप नहीं है। बाप क्या करता है, सजेशंस देता है, बुजुर्ग से निकालता है, इन लोगों को नहीं मिलता, इनको बहुत मेहनत करनी पड़ती है। मरकरी 7th का प्रॉब्लम है पास्ट लाइफ की वाइफ आती है या स्पाउस आता है, और उसकी सबसे बड़ी पहचान है कि हस्बैंड और वाइफ दोनों की शक्ल एक जैसी लगती है, दोनों के नाम भी लगभग मैचिंग होंगे, शक्लें मैचिंग होंगी, टिंकू मिंकू राजू नाम भी ऐसा होगा, हाँ सिर्फ साइड। पर सबसे अच्छी बात यह है कि सबसे अच्छी और सबसे अजीब सी बात यह है कि इनसे पूछो कि आपने शादी के बाद कौन से गेम्स खेलने चालू करें, तो ये लोग ना PS4 ले आते हैं दोनों हस्बैंड वाइफ। हाँ इतने सारे सोच, बहुत सारे लोगों के यहाँ पे मरकरी 7th हाउस, तो ये लोग ना गेम्स ले आते हैं, लूडो व्यापार जो भी गेम खेलना हो, और दोनों ऐसे खेलते हैं भाई बहनों की तरह, और उसके बाद इनका सेपरेशन होना चालू होता है।
एक पर टाइम बचा, क्योंकि ना मरकरी का कर्जा ऐसा है कि मरकरी का कर्जा जिन खत्म हो गया ना, या तो हस्बैंड वाइफ अलग हो जाते हैं, दोनों में से एक बंदा दूसरे का कर्जा दे रहा होता है, दोनों में से एक पार्टनर जो होगा बहुत काम कर रहा होता है, बहुत काम, और वो कर्जा दे रहा होता है, जिस दिन वो कर्जा खत्म हो जाता है ना, तो दूसरा हस्बैंड बोलता है कि गेम खत्म हो गया, चलो। मर्करी सेवन हाउस का डिवोर्स देखने लायक होता है, क्योंकि ये लोग ना डिवोर्स भी ऐसा नहीं होता इनका कि मार पिटाई वाला डिवोर्स, बहुत प्यार वाला डिवोर्स होता है और बहुत म्यूचुअल एग्रीमेंट के साथ अलग होते हैं, क्योंकि हस्बैंड बोलता है मेरा दिल ही नहीं कर रहा तेरे साथ खेलने का, मेरा तेरा खेल खेल खत्म। अब खेल खत्म हो गया, मेरे को वो डायलॉग सुनने, मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि जहां तक मैंने देखा, मेरे को मैं कई बार प्रोडक्शन में भी बोलता हूँ कि जब वाइफ गया या वाइफ या हस्बैंड गई हो गया होगा ना, तो ये बोल के गया होगा कि अब ये खेल में और नहीं खेल सकता, वो बोल के वो शब्द बोल के होगा, ये खेल ये गेम में नहीं खेल सकता, गेम्स, ठीक है ना। हाँ मैं कह रहा हूं तुम शब्द प्रेडिक्ट करना, शब्द ये मजा है ज्योतिष का, मूवी वॉज द कीवर्ड, ठीक है ना नीरज, है ना मस्त। तो मर्करी सेवेंथ हाउस का ना एक और प्रॉब्लम है, सेक्सुअलिटी, यू वांट टू से समथिंग एक्सपीरियंस इन लाइफ, हाँ सेक्सुअलिटी एक प्रॉब्लम है यहाँ पे, क्योंकि वो जिस तरीके से सेक्सुअलिटी को फील करना चाहता है पार्टनर नहीं चाहता, वो इमोशनल लेवल पे चाहता है। सो मर्करी का प्रॉब्लम क्या है, मर्करी इमोशनल लेवल पे चाहता है, वीनस फिजिकल लेवल पे चाहता है, ऐसे इंसान की लाइफ में ना, ऐसे इंसान की लाइफ में उसके घर के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिसको ना कोर होगा, कोर या स्किन का डिजीज होगा, मैं रिपीट कर रहा हूँ एक ही शब्द को, सी दैट्स हाउ मर्करी प्लेज आउट। देखो इनकी फैमिली के अंदर वो लोग मिलते हैं जिनके ना स्किन का डिजीज होता है, या यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन का प्रॉब्लम, आपको ऐसे लोगों के घर में बहुत सारे लोगों को ना किडनीज का प्रॉब्लम मिलेगा, हिस्ट्री के अंदर किडनीज का मिलेगा, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन मिलेगा, या वहां से रिलेटेड कोई ना कोई डिजीज मिल जाएगी, मर्करी सेवेंथ हाउस के अंदर अगर ओन फैमिली, अपनी फैमिली के अंदर देखिए, और एक और वो डिजीज होता है ना जो पीछे क्या बोलते हैं, कौन सा कैंसर होता है, वो प्रोस्टेट कैंसर, प्रोस्टेट का कैंसर मिल जाएगा। यहां पर मर्करी का अफ्लेक्शन नहीं होना चाहिए, तुमको कहीं मर्करी का अफ्लेक्शन हो थोड़ा बहुत तुमका चलेगा, यहां पर मर्करी का अफ्लेक्शन होगा तुमको ना तुम गए, हाँ ठीक है ना, यूटीआई एंड क्रैनियल ट्रांसप्लांट, यहाँ पे मर्करी का वो ठीक नहीं है अफ्लिक्शन, और इसलिए क्या करवाते हैं कि इसलिए बहुत टिपिकल रेमेडी ये होता है कि जब कोई मर्करी सेवेंथ हाउस में हो, मैं ये बोलता हूँ कि आप ना देखो मर्करी सेवेंथ हाउस में इसलिए मिलता है कि जब आप किसी छोटे बच्चे के साथ आपने कुछ ना कुछ किया होगा, कोई खेल खेल के अंदर कोई ऐसी हरकतें आपसे हुई होंगी, तो आपको मर्करी सेवेंथ मिला है, आपके चार्ट में है, आप देखिए कि आपने अपने लाइफ के अंदर जब आप छोटे थे या फिर आप जब बड़े हो रहे थे, जब आपके ऊपर 15-16 का एज आया था, तो आपने उस टाइम पे बहुत सारी चीज में खेल खेल में क्या किया है, वो जो कर्स है ना मरकरी का, वो आप कैरी ओवर कर रहे हो, उसको लाइफ में मत बढ़ाइए, वो बढ़ता जाएगा, आपको ना किडनीज का प्रॉब्लम, यूरिनरी ट्रैक का इन्फेक्शन, ये सब होता जाएगा, तो ऐसे लोगों को ना जो ये कोई ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं ना जिनको क्या बोलते हैं, जो बच्चों को बचाते हैं सेक्सुअल प्रेडेटर से, ट्रैफिकिंग से बचाते हैं, और जैसे कैलाश सत्यार्थी का फाउंडेशन है, प्रेरणा बाल फाउंडेशन है, ऐसे फाउंडेशन से इनको डोनेट करना चाहिए, या इन पे आके ना कुछ खाने के लिए, मैं बोलता हूँ यहाँ पे ना आके ना आपने देखो मर्करी ना आपका वक्त, मर्करी ना आपका विचार है, तो आपको ना ऐसे आश्रम में खुद जाना चाहिए, फिजिकली
आपको इनके लिए अपना थोड़ा सा टाइम डोनेट करना चाहिए। यहाँ पे ना आपका सबसे ज्यादा, यहाँ पे पैसा नहीं चाहिए आपका, यहाँ पे आपका श्रम का दान चाहिए, यहाँ पे आपका ना टाइम चाहिए होगा। तो आपको खुद जाके मेहनत करनी पड़ेगी ऐसे लोगों के साथ। तो जब आप किसी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के साथ कुछ काम करने लग जाओगे ना, ऑर्फनेजेस नहीं यहाँ पे ना, सेक्सुअल का वो है, पर हाँ वहां पे भी आके कर सकते हैं, अगर नहीं मिलेगा तब भी कर सकते हैं। बहुत अच्छा नीरज जी, ठीक है ना, वो रेफ्यूजी किट को करा होगा, क्योंकि इतना कार्मिक रेमेडी है ना ये, कि जिस दिन तुम करोगे ना तुमको उस दिन से रिजल्ट है। और ये आसान नहीं है तुम्हारे लिए करना, जैसे नीरज जी बोले वो गया था रेफ्यूजी किट्स को पढ़ाने के लिए, जिस दिन गए होंगे ना उस दिन बहुत खराब दिन गया होगा, क्योंकि जब भी आप कार्मिक रेमेडी के लिए जाते हो ना, गाड़ी का पंचर हो जाना, ये खराब हो जाना, वो खराब हो जाना, ये सब ये बताता है कि आपकी रेमेडी ना काम करने वाली है। क्योंकि जो रेमेडी आसानी से हो जाए वो रेमेडी नहीं होती, जो रेमेडी के अंदर आपको दिक्कत ना आए करने में, आपके घर के अंदर कोई चीज फूके नहीं, वो रेमेडी नहीं है। सुन लो, रेमेडी काम ही नहीं करी। तो आपके चार्ट में बॉस ने इश्यू क्रिएट किया, वो इसलिए किया क्योंकि आपको नहीं जाना, आपको चैलेंज कर रहे हैं कि मत करो ये रेमेडी, इतना बड़ा कर्ज है। पर जैसे ही करोगे ना उसके लाइफ के अंदर अच्छा होगा। और बहुत सिंपल सा रेमेडी ये बोलता हूँ कि जो भी जो किडनी ट्रांसप्लांट नहीं करवा रहा हो, करवा पा रहा हो, या जिनको यूरिनरी ट्रैक के अंदर कोई ना कोई इश्यू हो, या जिसको कैथेड्रल, मैं बहुत सिंपल सा रेमेडी ये है कि किसी को ना कैथेड्रल लेके दे दो, वो लगता है ना यूरिनरी ट्रैक के अंदर पेशेंट्स को, तो किसी एक को फ्री में खरीद के किसी हॉस्पिटल में दान दे दो, बोलो ये मेरी तरफ से है, वो एक मिनट का रेमेडी है, ठीक है, उसके अंदर ज्यादा मेहनत नहीं लगा, तुम्हारे से पैसा लगा, पर ना तुमको रेमेडी में एफर्ट देना है। तो एफर्ट देने के लिए ये वाला काम करे, अकेला बुध भी ये काम करेगा अंतर, मैं बाकी कॉम्बिनेशन ले नहीं रहा, जितना खराब होता जाएगा उसके तो उसको उतनी दिक्कतें आती जाएगी। देखो पारा ना जहां पे जाता है उसको जला देता है, तुम्हारे तुम खा लो पारा तो मार देगा, पारे की क्वालिटी कंट्रोल करनी पड़ती है, क्वांटिटी, दवाइयों के अंदर डलता है तो उसके अंदर क्वांटिटी कंट्रोल करते हैं वैद्य लोग, कितना खिलाना है। नहीं अभी डी वन अकेला बहुत सबसे ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि तुमको नहीं पता ना कि बुध कितना भागेगा, कहाँ भागेगा, तो सूर्य के साथ रहता है या बृहस्पति के साथ रहता है या शुक्र के साथ रहता है, हमें पता है कि किसी अच्छे बंदे के साथ बैठा है बच्चा तो कुछ अच्छा सीख जाएगा, बुद्धि अच्छी जगह भागेगी। आपके पेरेंट्स क्या कहते थे, अपने फ्रेंड्स ढंग से चुनिए, कहते थे ना आपके पेरेंट्स, वो इसलिए बोलते थे ताकि तुम अच्छे लोगों के साथ बैठोगे तो तुम्हारा सबकॉन्शियस ब्रेन ठीक ठाक सोचने लगेगा। तुम बैठोगे राहु के साथ जाके, तुमको पता है वो राहु के आइडियाज देगा तुमको लगातार मरकरी को, तो मरकरी को अच्छा करने के लिए कहते हो सत्संग सुन लिया करो, मरकरी अच्छा होगा ना, तुम्हारा सबकॉन्शियस ब्रेन अच्छा अच्छा वो दे रहा है, मरकरी को अच्छी जगह बिठाना चाहिए हमेशा, इसलिए गले के अंदर हमेशा सोना पहनना चाहिए। जुपिटर आपकी ना फैमिली के अंदर, आपके फैमिली के अंदर किसकी ना, अब डोंट टेक इट अदरवाइज बट मेरे को लगता है कि आपकी फैमिली के अंदर ना किसी को ना बिना शादी के बच्चा पैदा हुआ है, आपको ये देखना चाहिए किसी का ना डेथ, बच्चा पैदा हुआ है और उसका ना फिर उसको हटा दिया गया, दे दिया गया एज ऑफ मैच। हाँ मरकरी 12 उसको सपने आते हैं, ठीक है, दिस इज व्हाट आई थिंक, दिस इज व्हाट हैज हैपेंड। आपकी फैमिली के अंदर कोई ना कोई सरकारी अधिकारी है ना, बहुत अच्छा, ठीक है ना, आप ना एक बार ये देखना कि कैसा हुआ है, किसका हुआ है। I'm sorry कि मेरे को ये प्रेडिक्शन यार, नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम सर, एक और चीज है कि दिस इज व्हाट हैपेंस व्हेन आई गेट वेरी हाई, व्हेन आई मेक प्रेडिक्शन, मेरे को जब प्रेडिक्शन बनने का मूड होता है ना तो दिस इज व्हाट हैपेंस विद मी। अच्छा दूसरी चीज कि मैं थैंक यू फॉर सच काइंड ऑफ नॉलेज सर, मैं अभी स्टार्ट किया था, मैं मेरे को घर में कोई चार्ट नहीं मिला कि मैं उससे प्रेडिक्शन कर पाऊँ, तो मैं डायरेक्ट अननोन चार्ट पर ही गया, तो मेरे को अराउंड 25-30 प्रेडिक्शन हुए और सभी ने उसको कंफर्म किया, और जितना आ रहा है लगभग 2-3 चार्ट ऐसा आया जो तंत्र इश्यूज के हैं, तो वो कंफर्म भी मैंने करा है, तो उसमें वो थोड़ा सा ये भी किए हैं
लेकिन पूरी ढंग से अच्छा वो पूरे ढंग से देख नहीं मतलब बता नहीं पाए। अच्छा एक चार्ट ऐसा आया ना जिसके अंदर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था, जो लेडी लेके आई, हाँ जो लेडी ने ये बोला कि मेरे को ये किसने तंत्र कर दिया है, वो चार्ट मत देखना, वो धोखे वाला चार्ट है। ठीक है, अभी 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 मेरे को क्या सिखाना तुमको, मेरे को तुमको इंट्यूशन नहीं सिखाना, ठीक है ना अच्छा आज आदित्य? आपका ये सिग्नल चला गया हाँ था। नहीं मेरा नहीं, अच्छा आपका गया सिग्नल था। चला गया था आपका। हाँ मैं ये बता रहा हूँ कि ओके ओके सॉरी एक लेडी सॉरी लेके आई होगी चार्ट, उसने बोला होगा कि मेरे पे तंत्र का इश्यू है ओके और उसका एक्स्ट्रा मैरिटल का अफेयर है, वो तंत्र या तो करवाना चाहती है हस्बैंड पे और बोलना चाहती है कि मेरा तो, या फिर तंत्र से मेरा हस्बैंड से मेरा पीछा छुड़वा दो, उसने ऐसा कुछ बोला होगा। उसका चार्ट मत देखना, मत देखना उसे। सर, मुझे बस ये बोलना था कि आप वो फर्स्ट प्रेडिक्टिव कोर्स में बोलते थे ना मैजिक होगा एंड यू नो पीपल विल लाइन अप, सो आई दिस टाइम आई एम फीलिंग द मैजिक एंड देयर आर सो मेनी पीपल हु वांट कि आप बताओ बताओ, सो जस्ट वांटेड टू थैंक यू फॉर एवरीथिंग। और दूसरा तो अच्छा है ना, अभी लाइन मुझे लगना चाहिए ना, घर के बाहर बहुत लंबे वाला लाइन लगना चाहिए। तो मुझे डर भी लगता है कि मतलब दिस टू मच प्रेशर, नहीं नहीं डोंट वरी, आई इसलिए मीन सिद्धार्थ स्वयं कह रहे हैं गायत्री जब पूरा बहुत दिल से काम करो ना तो दुनिया आएगी। ठीक है, सर मुझे एक चीज और पूछनी थी कि हाँ जी, आई फील कि आप इतना कुछ पढ़ाते हैं एंड यू नो वी डोंट इवन यूज 1% ऑफ व्हाट यू आर टीचिंग, स्पेशली इन दी फर्स्ट प्रिडिक्टेड कोर्स। उसमें तो बहुत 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 ही सारी टेक्निक्स हैं जो मुझे अभी तक आई हैव नॉट बीन एबल टू अप्लाई। हाँ सर मुझे आपसे 3 बातें करनी है। जी बताइए। पहली बात ये कि मैंने शिवरात्रि वाली रेमेडी करी थी जो मेरे पूरे दिन भी हो गए थे परफेक्टली, और उसके बाद मुझे ऐसे सुख का अनुभव हुआ कि मैंने बुक्स में ही पढ़ा आज तक कि मरने के बाद बड़ा सुख और शांति मिलती है, जो लोग लाइफ आफ्टर डेथ जीते हैं मतलब वापिस आ जाते हैं कुछ देर कुछ पल डेड डिक्लेयर होने के बाद, वो लोग बताते हैं कि बहुत अच्छी फीलिंग थी। आई मीन मैंने वो फीलिंग 43 डेज में अपनी जिंदगी में कभी अनुभव ही नहीं करी। आई मीन मेरी लाइफ की वो सबसे ऑसम फीलिंग है जब से मैं पैदा हुई तब से अब तक। तो अभी और और जब क्या चाहिए ना, मैं अभी उससे ज्यादा अच्छी रेमेडी है नहीं ना, फिर सुख शांति से अच्छी। सर उस रेमेडी के बाद मुझे जैसे मेरे साथ कुछ थोड़ा सा चक्कर है कि मुझसे सब चीजें बात कर लेती हैं, सब चीजें पेड़ कापी पेंसिल सब बोलते हैं मेरे से, तो मुझे उसके बाद आपसे सीखने का इतना शिद्दत से मन हुआ कि मैं रो भी पाई। और बाय चांस ही आपका ये कोर्स आ गया और मैंने इसको ज्वाइन करा, सबसे पहली बात तो उसके लिए ढेर सारा थैंक्स, शब्द ही नहीं है मेरे पास सर थैंक्स करने के लिए। सेकंड रेमेडी मैंने आपकी मैंगो वाली करी, उसके बाद मुझे और कुछ तो रेमेडी करने के बाद जो और कुछ मुझे मिला है वो ये कि मुझे गुस्से नहीं आता सर, मतलब कोई भी कुछ कहता रहता है तो मुझे लगता है छोड़ पर यार निकल आ गई, ये मुझे ऐसे ही विजुअलाइजेशन होने लग गया उसके बाद मैंगो की रेमेडी करने के बाद कि एक लूप लगा हुआ है कर्म का, अगर सामने वाला बोल रहा है तो मैं उस लूप में से बाहर हो गई। आई मीन फैमिली में बच्चे हैं हस्बैंड हैं रिश्तेदार हैं कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है अनचाहा तो आपको कुछ नहीं आता, डेली का है, डेली का सबके बिल्कुल साथ गुस्सा होता नहीं आता सर। वो मैं मैंगो अपने हस्बैंड को खिला देती थी रोज, क्योंकि आपने कहा था जो घर में सबसे बड़ा उसको दे रहे, तो है। मेरे हाँ घर जी में वही बड़े थे मैं उनको दे देती थी। लेकिन उसके बाद मुझे इतनी शांति हुई कि मुंह मैंगो जैसा मीठा हो गया है, गुस्सा आते ही नहीं। बस।